अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल शाही फूड विद हुमा। आज हम बनाए हैं टर्किश चिकन, जो कि बहुत ही डिलीशियस है, बहुत ही टेस्टी बना है। आप लोग भी ज़रूर बनाइए। आप इसको रोटी के साथ या फिर पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। चिकन को यहाँ हम छोटे पीसेस में कट कर लिए और अच्छी तरह से धो लिए। तो सबसे पहले हम इसको मैरिनेट कर लेंगे। यहाँ पर हम लिए हैं 1 टेबल स्पून अदरक लहसुन पेस्ट, 1 टेबल स्पून लाल मिर्च, 1 टेबल स्पून काली मिर्च और 1 टेबल स्पून नमक लिए, 1 टेबल स्पून जीरा पाउडर, 1 टेबल स्पून धनिया पाउडर, 1 टेबल स्पून चिली फ्लेक्स, 1 टमाटर प्यूरी, 4 टेबल स्पून दही, 2 टेबल स्पून विनेगर। इन सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मैरिनेट कर लेंगे। सारे मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लिए। अब 20 मिनट के लिए इसको मैरिनेट कर लेंगे। एक पैन में हम वाटर ले लेंगे। वन टेबल स्पून मैदा ले लेंगे और इसको हम थोड़ा सा भून लेंगे। एक कप दूध ऐड कर लेंगे। थोड़ा सा गाढ़ा हो चुका, अब हम फ्लेम ऑफ कर लेंगे। थोड़ी सी काली मिर्च ऐड कर लेंगे इसमें। फोर टेबल स्पून ऑयल ले लें और बटर। अब हम इसमें मैरिनेट किया हुआ चिकन ऐड कर लेंगे। हाई फ्लेम पे हम इसको 20 मिनट के लिए पकने के लिए रखेंगे। और थोड़ा सा ड्राई होने देंगे इसको। चिकन ड्राई हो चुका, अब हम इसको स्मोकी फ्लेवर दे देंगे। थोड़ा सा बटर ऐड कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे वाइट सॉस जो हम रेडी कर लिए थे। थोड़ी सी कोथिमीर, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, मोज़रेला चीज़ को हम थोड़ा सा ऊपर से स्प्रिंकल कर लेंगे। टर्किश चिकन रेडी है। खाने में बहुत ही डिलीशियस और देखने में बहुत ही टेम्पटिंग है। तो कैसी लगी आप लोगों को मेरी रेसिपी? पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। इंशाल्लाह मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।